अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हसन और आप देख रहे हैं हसन टेक सपोर्ट। आज मैं आपके लाया हूं ये सोनी की HDMI केबल की अनबॉक्सिंग। तो अनबॉक्सिंग से पहले मैंने ये दराज.pk से ली थी, तो मैं ये दिखा दूं आपको। ये इसके पिक्स हैं, यही पिक्स को इसमें जो पिक्स लगाई हुई थी उसको देख के ही मैंने ली थी। ये प्राइस जो थी इसमें 430 तक लिखी हुई थी। इसमें 2 मीटर लेंथ और ये हाई क्वालिटी और सब 100% ओरिजिनल लिखा हुआ था। और 99 रुपीज़ जो है मुझे इसमें शिपिंग के पड़े, तो टोटल मुझे ये 530 की पड़ी। तो चलते हैं फिर अनबॉक्सिंग की तरफ। मैं अब इस HDMI केबल है इसको अनपैक करता हूँ। सबसे पहले मैं इसको ये देखें दराज का, ये ठीक है। देखते हैं कैसी है HDMI केबल। ये ये है मेन चीज़ और कुछ नहीं आया। तो पैकिंग अच्छी है अभी तक। देखते हैं कोई चीज़ डैमेज तो नहीं है, ठीक है। क्या है इसमें? VD HDMI हाई स्पीड विद इंटरनेट लिखा हुआ है। कुछ शाइन की पता नहीं ना। हाँ ठीक है, सोनी की ब्रांडिंग हुई हुई है, 2 मीटर है और कुछ खास नहीं है। HDMI तो है, सोनी नीचे भी सोनी है। इधर क्या है ना, मेड इन चाइना, ठीक है। और इधर कुछ नहीं, इधर चाइनीज़ में खैर लिखा हुआ है, सब चाइनीज़ में, ठीक है। चलो इसको पैकिंग अच्छी है, केबल की क्वालिटी अच्छी लग रही है। ये है काफ़ी, वैसे ये है कि ये पतली बनाई है तो एक कारपेट वगैरह के लिए भी अच्छी है। मतलब ये क्या है, यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। और गोल्ड प्लेटेड है, गोल्डन कलर। HDMI हाई स्पीड, इधर सोनी, इधर वैसे नहीं, दोनों तरफ एक ही है। तो ये थी हमारी HDMI की, सोनी की HDMI की केबल। इसकी छोटी सी मैंने एक अनबॉक्सिंग बनाई थी आपके लिए। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप हमारा चैनल हसन टेक सपोर्ट सब्सक्राइब करें। जल्दी ही मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।